तीन ऐसे खतरनाक सुपर बाइक बताऊंगा जिन्हें तुम क्या मोदी जी भी नहीं खरीद सकते, और लास्ट वाला देखकर तो तुम चौंक जाओगे। लेकिन उससे पहले अगर तुम क्यूट गर्ल हो तो वीडियो को लाइक करो, और अगर तुम मर्द के बच्चे हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करो। अगर तुम दोनों ही नहीं करोगे तो मैं समझ जाऊंगा। नंबर 1 पर आती है ये कपल वाली बाइक, जिस पर अपनी गर्लफ्रेंड को पीछे बैठाकर राइड का मजा ले सकते हो और सिंगल लोग देखकर जलने लगेंगे। नंबर 2 पर आती है ये सिंगल लोगों की बाइक, जिसे आराम से अकेले चला सकते हो। देख भाई, मुझे सिंगल लोगों की परवाह रहती है। नंबर 3 पर आती है ये फायर वाली बाइक, जिसे देखकर लड़कियां तुम पर फिदा हो जाएंगी और तुम पर मरने लगेंगी। इतना हैंडसम लड़का देखकर खुद को रोक नहीं पाएंगी।